سلام عليكم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك واللعن على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أيها الناس، قد أقبل إليكم شهر الله بالبركة والرحمة والمغفرة. صلوات بر محمد وآل محمد. یہ ماہ مبارک شعبان برکتوں کا مہینہ، عظمتوں کا مہینہ، اور اس مہینے میں جناب زینب علیہ السلام کی ولادت، امام حسین سلام اللہ علیہ کی ولادت، جناب ابی الفضل العباس سلام اللہ علیہ کی ولادت، ہمارے امام کی ولادت، یہ ساری مناسبتیں ہیں. اور اس مہینے کو منسوب کیا گیا ہے رسول اللہ سے. اب آج 28 تاریخ ہو گئی ہے، 28 ہے، 27 ہے، کل 28 ہے، پرسوں ممکن ہے چاند رات ہو. تو اور یہ محفل منعقد ہوئی ہے شعبان کی مناسبت سے، حضرت عباس سلام اللہ علیہ کی ولادت کو مد نظر رکھتے ہوئے. اور ماشاءاللہ ہر سال یہ لوگ یہ خدمت انجام دیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے. لیکن ہمارے ساتھ، میں راستے بھر اس پر سوچتا رہا کہ میں کیا کروں، اس لیے کہ سامنے ماہ مبارک رمضان ہے اور اس کی اہمیت اس قدر ہے، اس قدر ہے کہ خود رسول اللہ نے شعبان کے آخری جمعے میں جو خطبہ ارشاد فرمایا وہ رمضان المبارک کے متعلق تھا. تو ایک چیز سمجھ میں آئی کہ اب اگر ہم باوجود اس کے کہ یہ محفل حضرت عباس علیہ السلام کے متعلق ہے، دو چار جملے اسی خطبے کے نقل کر دیں تو شاید یہ سنت رسول بھی ہو اور ہمارے لیے ضروری بھی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو متوجہ کریں. تو ہم نے جو ہے وہ دو حصوں میں بانٹ دیا ہے کہ 10 منٹ اس پر ہوگی اور پھر 10 منٹ جو محفل کا عنوان ہے. تو انشاءاللہ 20 یا 25، زیادہ سے زیادہ 30، اس سے زیادہ نہیں ہوگی. صلوات بر محمد، ٹھیک ہے نا. اب روایت کہتی ہے کہ شعبان کا آخری جمعہ تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ ارشاد فرمایا. فرماتے ہیں: ایوہ الناس، قد اقبل الیکم شہر اللہ، اے لوگو، آ رہا ہے تمہاری طرف اللہ کا مہینہ، بالبرکتی والرحمتی والمغفرہ، یہ مہینہ آ رہا ہے تمہاری طرف اللہ کا برکت کے ساتھ، مغفرت کے ساتھ، رحمت کے ساتھ. یہ وہ مشہر ہوا عند اللہ افضل الشہور. پیغمبر فرماتے ہیں یہ مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جو خدا کے نزدیک تمام مہینوں سے افضل ہے. وَأَيَّامُهُ أَفْضَلُ الْأَيَّامِ، اس کے دن تمام دنوں سے افضل ہیں. وَاللَّيَالِيهِ أَفْضَلُ اللَّيَالِي، اس کی راتیں تمام راتوں سے افضل ہیں. وَسَاعَاتُهُ أَفْضَلُ السَّاعَاتِ، اور اس کی گھڑیاں
इसका एक एक पल साल भर के एक एक पल से अफजल है। यह मामूली महीना नहीं आ रहा है। उसके बाद का जुमला हुआ शहरुन, ये वो महीना है, दुई तुम फीही इला दियाफतिल्लाह, कि जिस महीने में तुम लोग मदऊ किए गए हो, बुलाए गए हो अल्लाह की मेहमानी के लिए। तो एक दिन हम, क्योंकि हमारा काम तो बगैर मिसाल विसाल के चलता नहीं है, समझे, आप बहुत इल्मी मजलिस हम पढ़ नहीं पाते, तकरीर कर नहीं पाते, तो वो जो जिस लाइन का है ना, वो बेचारा मजबूरी उसकी, वो कहते हैं ना चोर चोरी से जाता है, हेरा फेरी से नहीं जाता, तो हमारी मजबूरी है। तो अच्छा, ला मुनाकशता फिल मिसाल, एक मसल कही जाती है, हम लोगों को भी पढ़ाई गई कि मिसाल में कोई झगड़ा नहीं कर सकता कि सच है कि झूठ, मिसाल गढ़ी जाती है बात को जहन से करीब करने के लिए। तो मैं इत्तेफाक से जो है वो यहाँ किसी उससे आया तो देखा कि जब कशिश संडीलवी साहब बाकायदा 3 पीस पहने हुए, और क्या कहते हैं उसको भाई, वो जो फांसी का फंदा लगता है, टाई, हाँ वो टाई वाई लगाए हुए, वो जो है वो बड़े इत्र बड़ा ज़बरदस्त। मैंने कहा खैरियत? तो कहने लगे अरे हाँ भाई, वो फलां की लड़की की शादी है, आइए चले। मैंने कहा मैं क्यों जाऊँ? अरे चलिए, बड़ा ज़बरदस्त इंतज़ाम है। मैंने कहा चाहे जितना ज़बरदस्त इंतज़ाम हो मैं तो नहीं जाऊँगा। अच्छा, जिसने सुना सब ने कहा कि कशिश साहब को कहने नहीं चाहिए था, ठीक किया वसी साहब ने, बगैर बुलाए क्यों जाएंगे। तो इसका मतलब यह हुआ कि आज का आलम यह है कि बिला नवेद के कोई कहीं नहीं जाता। अब अल्लाह कहता है भैया हमने तो बुला लिया, शाहरुन दुई तुम फी है एला दियाफतिल्ला, तुमको बुलाया गया है अल्लाह की ज़ियाफ़त में, उसके बाद हम रोज़ा नहीं रहते। तो इसका मतलब हम अलल एलान ये इनकार कर रहे हैं कि हमको अल्लाह मियाँ के यहाँ से नेवतवा ही नहीं मिला है, सलावत दरबार में आए, यही तो ऐलान कर रहे हैं। जबकि कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनु, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिब अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिब अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, ऐ लोगो तुम्हारे ऊपर रोज़े उसी तरीके से लिख दिए गए हैं जैसे तुमसे पहले वाले लोगों पर रोज़े वाजिब किए गए थे। और आप ये समझ लीजिए, हर आदमी को रोज़े की तौफीक नहीं मिलेगी। अब जो अगला फ़िक्रा है, हुआ शहरुन दुईतुम फीहि इला दियाफतिल्लाह, ये वो महीना है जिसमें तुम अल्लाह की मेहमानी के लिए बुलाए गए हो। क्यों बुलाए गए हो? वजुअल्तुम फीहि मिन अहलि करामतिल्लाह, इसलिए तुमको रोज़े की तौफीक मिली है कि तुमको अल्लाह के यहाँ इज्जतदार समझा गया है। तो ये मामूली चीज़ नहीं है। तो अब एक सवाल कहने साहब, ये कौन सा न्योता है कि जिसमें भूखा रहना पड़ेगा? ये कौन सी मेज़बानी है? ये कौन सी मेहमानी है? कहा जैसा मेज़बान है वैसी अता होती है। आप वहाँ आएंगे तो अब ऐसा नहीं कि आपको जो मदऊ किया गया है तो खाली खोली। अब इरशाद होता है अनफासुकुम फी है तस्बीह, ये ज़ियाफ़त है, तुम्हारी एक एक सांस अल्लाह के नज़दीक तस्बीह का दर्जा रखती है। व नौमकुम फी है इबादत, इस महीने में तुम्हारी नींद भी, बोलिए, इबादत का दर्जा रखती है। व अमलुकुम फी है मकबूल, और तुम्हारा अमल इस महीने में मकबूल है। व दुआउकुम फी है मुस्तजाब, इस महीने में तुम्हारी दुआएं मुस्तजाब हैं। एक इस पर हम एतराज़ और जवाब कर दें फिर आगे बढ़ जाते हैं। सलावात बर मोहम्मद व दुआउकुम फी है मुस्तजाब, इस महीने में तुम्हारी दुआएं
मुस्तजाब हैं, मकबूल हैं। सवाल साहब, हमारे लड़के की शादी को 6 साल हो गया, शादी को मसलन, और 6 साल में 6 बार तो रमज़ान आया ही होगा। खूब तवज्जो कीजिएगा, 6 साल में 6 रमज़ान तो आया ही होगा। अम्मा अब्बा भाई बहन खुद मियाँ बीवी 6 साल से हर साल रमज़ान में भी दुआ कर रहे हैं, साल भर भी, या अल्लाह जो है वो बेटा दे दे, या अल्लाह एक औलाद दे दे, या अल्लाह पोता दे दे, ये होता है नहीं होता? तो 6 साल तो हो गया मानते हुए पूरे घर को, अभी तक तो नहीं हुआ। आप कहते हैं कि रमज़ान में दुआ मुस्तजाब है, रसूलुल्लाह का फरमाना, तो यार ये कैसे? सलावात दर मोहम्मद है ना। तो देखिए इसकी एक मिसाल दे दें, तुम्हारे लड़के का नाम क्या है? मुर्तुजा। तो अभी तो 3-4 साल कई साल का हुआ, 2 साल के हैं, तो आज से जो है वो एक 15 साल के बाद की बात कर रहा हूँ कि मुर्तुजा भाई ने नीट क्वालिफाई कर लिया, और नीट क्वालिफाई करने के बाद उनका एडमिशन हो गया काहे में, MBBS में, MBBS यहीं करीबी में, इत्तेफाक से तेज लड़का था, KGMC मिल गया, तो यहीं एडमिशन हो गया। तो ये हुआ कि साहब अब हॉस्टल वास्टल लेने की ज़रूरत तो है ही नहीं, फीस जमा कर देते हैं, और जितना हॉस्टल वो करेंगे उतने में कार ले देते हैं, अपना जाओ आओ। अब उसके बाद साहब एक दिन साहिबजादे ने आके कहा कि अब्बा 50,000 चाहिए। अब अब्बा बैठ के सोच रहे हैं कि फीस जमा कर चुके हैं, आने जाने का पेट्रोल का इतना है, वो हम भरवा देते हैं, अब 50,000 की क्या ज़रूरत है? अगर इसको हमने दे दिया तो कहीं ये इधर उधर जो है गलत सोहबत में ना पड़ जाए, तो इन्होंने नहीं दिया। फिर उसने 2 महीने बाद कहा 50,000, फिर नहीं दिया। 5 साल तक लड़का चिल्लाता रहा कि पापा 50,000 चाहिए, पापा ने एक बार भी नहीं दिया उसको, लेकिन जब जब उसने कहा तब तब डेट डायरी में लिख ली और बीवी के अकाउंट में यानी उसकी अम्मा के अकाउंट में 50,000 जमा कर दिया। अब जो 5-6 साल के बाद वो MBBS करके पलटे, तो इन्होंने बुलाया कल मुर्तुजा यहाँ आओ, का जी पापा का बैठो, फला तारीख में तुमने मांगा था। अब वो तो गुस्से में भरा है, दुनिया अपनी औलाद के साथ क्या करती है और आपने एक पैसा नहीं दिया। का वही तो कह रहा हूँ, देखो फला डेट फला डेट फला डेट, और ये सब तुम्हारी अम्मा के अकाउंट में जमा कर दिया था, इस वक्त ये सब तुम्हारा पैसा 10 लाख जमा हो चुका है 5 साल में, ये लो तुम चेक, जाओ निकाल लो। अब वो खुश, माई ग्रेट पापा। तो अब सवाल ये होगा ना कि आपने पैसा तो दिया तो उसको क्यों नहीं दिया? का इसलिए कि हम मसलहत समझ रहे थे, नौजवान है, 20 साल का लड़का है, पैसा मिलेगा कहीं बर्बाद ना हो जाए। तो एक बाप अपनी औलाद की मसलहत समझ सकता है तो अल्लाह कैसा अपने बंदों की मसलहत समझता होगा। लिहाजा दुआ मुस्तजाब का मतलब ये नहीं है कि जो मांगा है वो मिल जाए, दुआ कबूल हो जाएगी, डिपॉजिट हो जाएगी, खुदा जब मसलहत समझेगा तब अता करेगा, हो सकता है मरने के बाद कयामत में मिले। और रिवायत कहती है कि कल को कयामत में कुछ लोगों को कुछ सवाब दिया जाएगा, और ये किस बात का अल्लाह में, ये सब तो हमने किया ही नहीं है। कहा तुमने बहुत गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा के दुआ की थी, हमने दुआ तुम्हारी कबूल कर ली थी, मगर तुम्हारे लिए मसलहत नहीं थी, उसका सवाब हमने यहाँ बचा के रखा था। तब आदमी कहेगा अरे बाप रे बाप, काश एको दुआ कबूल ना हुई होती, सब यही मिल जाती। तो ये दिमाग में ना आए कि दुआ कबूल होने का मतलब मिलना ज़रूरी है, या नहीं मिला तो दुआ कबूल नहीं हुई। ये महीना माह मुबारक रमज़ान का वो है कि जिसमें आमाल मकबूल, बोलिए, दुआ मुस्तजाब। लिहाजा पैगंबर फरमाते हैं जब दुआ मुस्तजाब है तो आओ 2 दिन बचा है रमज़ान के लिए दुआ मांग लो। क्या खुद पैगंबर फरमाते हैं, फसअलुल्लाह बिनियातिन सादिका वक़ुलूबिन ताहिरा, बस मांगो अल्लाह से सच्ची नीयत के साथ, पाक दिल के साथ,
क्या मांगो युवाफ़िकुकुम लिस्याम्ह, अल्लाह इस महीने में तुमको रोज़ा रखने की तौफीक अता फरमाए। देखिए आप लाख चाहिए, अगर वो नहीं चाहेगा ना कुछ करना थोड़ी है, बिलनी निकल आए दोनों आँख में, बस साल भर ठीक ठाक हैं। ठीक जो है वो कल संडे है ना, उठे सुबह मालूम हुआ कि इसमें भी बिलनी निकल आई, इसने यूं कर रहे हैं, काला चश्मा लगाए घूम रहे हैं। और वो साहब पूरी शबे कदर गुजर गई, ना कोई दुआ पढ़ पाए, ना तिलावत, ना कुरान। समझ में आया, अच्छे खासे जा रहे थे, मोटरसाइकिल जाके टकरा गई, पैर टूट गया, ठीक 28 रमज़ान को अस्पताल जाके लेट गए, एक महीना प्लास्टर, कैसा रोज़ा और कैसी इबादत। लिहाजा इसीलिए मैंने बावजूद इसके कि महफिल का इनवान कुछ है, आइए दुआ करें। क्या अल पैगंबर ने फरमाया, फसअलुल्लाह बिनियातिन सादिका व कुलूबिन ताहिरा, बस मांगो खुदा से पाक नीयत के साथ, साफ दिल के साथ। क्या अय्युवफ़िकुकुम लिसियाम, अल्लाह इस महीने में रोज़े की तौफीक अता फरमाए। व तिलावत किताब, अपने कुरान की तिलावत की तौफीक अता फरमाए। फ़इन्ना शकी मन हुर्मा गुफरान अल्लाह फी हादा शहर अज़ीम, बदबख्त वो है, शकी वो है कि जो इस महीने में बख्शिश से महरूम हो जाए, मगफरत से महरूम हो जाए। इमाम जाफर सादिक सलामुल्लाह अलैह, मैं आप बुजुर्गों से माफ़ी के साथ अपने बच्चों से गुजारिश करता हूँ कि गौर कर लो, इमाम फरमाते हैं मौत और हयात का कोई भरोसा नहीं है, आदमी तकरीर करते करते मर जाता है। एक वीडियो देख रहा था मैं, कोई कारी था कहीं का, वो बड़े उसमें पढ़ा था, तबारक अल्लज़ी बियदिहि अल-मुल्क व हुवा अला शैइन कुल्लि शैइन, मर गया। तो किसी का कोई भरोसा नहीं है, तो मगफिरत में इन चीज़ है। छठे इमाम फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स माह मुबारक रमज़ान में बख्शा नहीं गया तो फिर पूरे साल उसके बख्शे जाने की कोई उम्मीद नहीं है, मगर ये कि अल्लाह उम्र दे, पैसा दे, हज पे जाए, अरफे का दिन हो, नौजिल हिज हो, वहाँ गिड़गिड़ाए। तो रिवायत कहती है, इमाम फरमाते हैं तो शायद बच्चों परसों से मगफरत का महीना आ रहा है, रहमत का महीना आ रहा है। अलबत्ता पैगंबर ने फरमाया फसअलुल्लाह, मांगो, कुरान कहता मांगो मगर वसीला लेके हैं। तो सबसे बड़ा वसीला तो यही जिसकी महफिल है आज, सलावत फरमाएं, सबसे बड़ा वसीला तो यही है। तो आइए उसी बाबुल हवाइज को। अच्छा वाकई हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ने, दो मिनट, ऐसी मंजिल आती है बाबुल हवाइज के फजाइल की कि जहां आदमी की जबान गुंग हो जाती है, कहें तो कैसे कहें। मैं एक चीज मुतवज्जे कर दूं बस, एक लफ्ज बोला जाता है सिफत और एक है बोलिए मौसूफ। सिफत किसे कहते हैं, मौसूफ किसे कहते हैं? जैसे वसी हसन, तो ये मनहूस जात जो है वो क्या है, मौसूफ। और ये साहब मजलिस पढ़ते हैं, ये इनकी सिफत है। ये है साहब जो है वो शायर, तो ये है कले मुबारक जो है, तुम्हारा नाम भूल जाते हैं, मुजफ्फर। ये मुजफ्फर जो है ये मौसूफ है। सिफत क्या है, शायरी है ना। ये है साहब डॉक्टर हैं, तो डॉक्टर साहब की जात क्या है, मौसूफ। और डॉक्टरी तबाबत क्या है, सिफत। ये समझ में आ गया ना बच्चों के लिए, आप लोग सिफत और मौसूफ। होता ये है कि मौसूफ का जिक्र करने के बाद कशिश साहब, अब मशवरा ममनू, इसको सुन लीजिए आप, तो होता यह है कि मौसूफ का जिक्र करने के बाद सिफत का तसव्वुर बहुत आसानी से आ जाता है।
आप आए, आपने कहा साहब वो जैद हैं। कौन? डॉक्टर साहब। आपने कहा वसी हसन साहब आए। अच्छा मौलाना साहब। मुजफ्फर साहब आए। अच्छा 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 वो शायर। तो मौसूफ के तस्करे के बाद सिफत का तसव्वुर बोलिए आसान है, लेकिन सिफत बोल के उसी मौसूफ का तसव्वुर हो ये आसान बात नहीं है। अब मैं आपको लतीफा सुना दूं। हम दो भाई हैं मौलाना, हम भी और हमसे छोटा भी। तो एक आए, अच्छा वो इत्तेफाक से हैदराबाद से आए थे, तो किसी ने आगे कहा कि मौलाना है, तो किसी ने कहा हाँ हाँ अभी तो अंदर गए पुकार देते हैं। कहने वो नहीं, तब कौन? तो कहने लगा मौलाना मतलब वसी हसन। तो उसी के बाद से वहां ये उड़ गई ठंडा मतलब कोको कोला। तो ये क्यों हुआ कौन मौलाना? इसलिए कि दो आदमी थे। जब दो आदमी हैं और आप कहेंगे मौलाना हैं, तो पहला सवाल होगा कौन वाले। लेकिन अगर एक है, आप गए इनके यहां जफर इमाम साहब के यहां, शायर साहब हैं, पूछेंगे नहीं, फौरन बता देंगे। मैनेजर साहब हैं, तो चूंकि अकेले हैं पूरे घर में। लेकिन अगर उसी घर में चार मैनेजर हो तो पूछा जाएगा ना कौन। उसी घर में पांच शायर हो तो पूछा जाएगा ना कि कौन। उसी घर में तीन डॉक्टर हो तो पूछा जाएगा ना कि कौन। या तो शख्सियत अकेली हो तब सिफत से उस मौसूफ का तसव्वुर होगा, और या ऐसा सिफत में अपने आप को ढाल लिया है कि फिर बड़े से बड़ा हो। अब मैंने कहा ना मंजिल ऐसी आती है कि जहां हिम्मत नहीं पड़ती कुछ बोलने की। बनी हाशिम का पुराना काम बताइए क्या है? सिकायतुल हाज है या नहीं है? यह काम अबू तालिब का भी था। इस्लाम का आलम किसके पास था? जाफर तैयार। उसके बाद उनकी शहादत अमीरुल मोमिनीन है ना। लेकिन आज ऐसा इन सिफतों को अपनाया है कि जैसे ही आप सक्का कहेंगे सिर्फ अब्बास का ख्याल आता है, जैसे ही आलमदार कहेंगे न जाफर का तसव्वुर होता है न अली का तसव्वुर होता है। एक और सुन लीजिए सलावात बर मोहम्मद। हजरत के अलकाब में एक लकब है कमर बनी हाशिम। तो कशिश साहब जरा तर्जुमा बताइए हमको कि कमर बनी हाशिम का मतलब क्या है? जाहिल आदमी बोलाइएगा तो क्या गरीब भाई आप ही बता दिए, पीछे हैं नहीं सुन पाएंगे। हाशिम घराने का, बनी हाशिम का चांद, मतलब क्या हुआ बनी हाशिम का चांद? यानी खूबसूरत, तभी ना। अब आप मेरे बारे में, ए जफर इमाम भाई इधर देखिए, एक से एक शख्सियतें महफिल में आएंगी, तू हमारी ओर देखो सलावात पर मोहम्मद। तो मेरे बारे में मुजफ्फर मियां क्या ख्याल है, मैं गोरा हूं कि काला? कह लगे नहीं, ऐसे नहीं जवाब देंगे। अब ये पूछना है कि कहां पूछ रहे हो। अगर कश्मीर में ले जाके हमको खड़ा करके पूछा जाए कि गोरा है कि काला, तो जवाब क्या होगा? काला। हमको अफ्रीका के किसी मुल्क में ले चलिए, वहां पूछिए वसी हसन गोरा है कि काला, गोरे हो जाएंगे। हमको बाराबंकी में पूछिए, उनका ना गोरा ना काला सांवला है, तो यार ये एक आदमी है क्या? गोरा है, काला है, सांवला है, हाय क्या? का ये हाय क्या तय करने से पहले ये देखना पड़ेगा किसके बीच पूछ रहे हो। बात समझ में आई? अब हजरत को कहा जाता है कमरे बनी हाशिम,
तो पहले ये तय करो कि खुद हाशिम के घराने के लोग थे क्या, वरना जहां 500 अंधे हो उसमें एक काना को राजा बना दिया जाता है, वो कोई कमाल नहीं है। ये जो आप कमरे बनी हाशिम कह रहे हैं किसके दरमियान का, सारे काले हैं तो हम भी गोरे हैं, हम भी अफ्रीका में जाके कमर हो सकते हैं, क्या बात है ना। तो अब क्या होगा, तो आपको पढ़ना पड़ेगा कि खानदान का हाल क्या है। अब देखिए एक चीज, हमारा मिजाज ये है कि यार अपने की तारीफ करो दूसरे का नक्श खुद ही उभर जाएगा। हम बहुत कायल इसके नहीं है कि बनी उमैया की शक्लें कैसी थी, हमें बनी हाशिम की बताओ बनी उमैया समझ में आ जाएगा। समझ, हालांकि उनके लिए भी रिवायतें आए मगर उधर जाने का ना वक्त है ना जरूरत है। अब आइए हाशिम से चलिए। जनाब हाशिम को कहा जाता था तारा खानदान का, खूबसूरत आदमी थे। जनाब अब्दुल्ला, अब कुछ बातें ऐसी रिवायतों में है कि जो पब्लिक में नहीं पढ़ी जा सकती हैं, लेकिन ये रिवायत में है कि बड़े खूबसूरत थे अपने जमाने के। रसूलुल्लाह, कुछ कहने की जरूरत है? यूसुफ कौन हो? अरे मैं हूं जुलेखा। जुलेखा तुम ये क्या हो गया? कहे यूसुफ तुम्हारी मोहब्बत ने ये सब कर डाला। हजरत यूसुफ ने कहा मुझको देख के ये हाल है, अगर कहीं मोहम्मद अरबी को देखती क्या होता। तो जुलेखा कहने लगे सही कह रहे हो। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा क्या मतलब, तुम क्या जानो उनको? का पता नहीं, आपने नाम लिया मेरे दिल में मोहब्बत आ गई। तो बाज कहते हैं कि जिब्रील ने कहा बस साहेब हो गया, अब हमारे हबीब का इश्क आया, जवानी पलटेगी। अब समझ में आया अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहल जन्ना क्यों, जो इनके इश्क में मरेगा जवान होके उठेगा। तो रसूलुल्लाह का ये हो गया मामला। जनाब अली अकबर पर बहस मत कीजिए, खाली इतने तो कहना है शबीह रसूल, हुस्न सामने आ गया। जनाब कासिम के लिए रिवायत कहती है कि जब आशूर के दिन निकले हैं मक्तल के लिए तो तारीख का जुमला है कफल कतिल कमर, ऐसा लग रहा था जैसे इमाम हुसैन के खैमों की तरफ से चांद का टुकड़ा निकल के जा रहा है। इनको भी जाने दीजिए। हत्ता आपने सुना होगा अगर मसाइब, जनाब मुस्लिम के लड़के, वो पूरी तफसील में गए बगैर वो रात भर थक वक के आके पेड़ पे चढ़ गए, है ना, जिस डाल पे थे उसका अक्स पानी में आ रहा था, तो इनकी भी शक्ल पानी में आ रही। रिवायत कहती है कअन्नहुमा कमराने यलमाने फिल्मा, ऐसा लग रहा था जैसे पानी में दो चांद चमक रहे हो। अब कहां तक आपको सुनाए हम, अब ऐसे माहौल में हाशिम से लेके कासिम तक जहां ऐसे हसीन लोग हो उनके बीच किसी को कमरे बनी हाशिम का, और बस आखिरी बात, बात हमारी चली थी अल्लाह से मांगो इस महीने में रमजान में और फिर वसीला हो बाबुल हवाइज। इनको क्यों बाबुल हवाइज कहा जाता है? बस आखिरी बात देखिए, रिवायतें कहती हैं कि सबके आगे हाथ मत फैला, ये रिवायत है वापस आदमी देख के। उसमें एक रिवायत है, अब जनाब अब्बास का हुस्न समझ में आ गया ना, आयसों के बीच क्या है कि कमरे बनी हाशिम कहे जा रहे हैं। और अब रिवायत कहती है ओ तो लोगो लहाजा, तो अब हजरत अब्बास से ज्यादा खूबसूरत तो कोई नहीं है। अब रिवायत कहती है उतलुबु लहाजा मिन हसानिल वजू, अपनी हाजतें तलब करो खूबसूरत चेहरे वालों से। अब्बास तो कमरे बनी हाशिम है, ये बाबुल हवाइज ना होंगे तो कौन हो।
परवरदिगारा जिन लोगों ने जिस तरह भी इस महफिल में कोशिश की है, जहमत उठाई है, या अल्लाह बेहक बाबुल हवाइज सबकी कोशिशों को कबूल फरमा। और पैगंबर ने फरमाया है अय्युहन्नास कद अकबल इलैकुम शहरुल्लाह, महीना आ रहा है बरकत के साथ, मगफिरत के साथ, रहमत के साथ। इस महीने में दुआ मुस्तजाब, आमाल मकबूल। पैगंबर ने फरमाया फसअलुल्लाह बिनियातिन सादिका व कुलूबिन ताहिरा, मांगो अल्लाह से सच्ची नीयत से, पाक दिल से। खुदा इसमें रोज़े की तौफीक दे, खुदा इसमें तिलावत कुरान की तौफीक दे। या अल्लाह बाबुल हवाइज के तुफैल हम सबको इस माह मुबारक रमज़ान में अपनी दुआ इबादत की तौफीक इनायत फरमा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। अभी आप आली जनाब मौलाना वसी हसन खान साहब से बेहतरीन खूबसूरत तकरीर समाअत फरमा रहे थे, और अब मैं चाहता हूँ कि अपने साथी कन्वीनर जनाब कुंवर इमाम आबदी साहब को आवाज़ दी जाए कि हमेशा की तरह जो अवार्ड दिए जाते हैं उनके बारे में वो आएँ। जो हजरात बाहर ताम नोश फरमा चुके हैं, कम से कम अब तो फर्श महफिल में आ जाएं, इसलिए कि पिछले साल भी 10:30 बजे हमने माइक दे दिया था जाहिद कानपुरी साहब को, इंशाल्लाह इस साल भी उसमें ताखिर नहीं होगी और पहले ही हो जाएगा। और ये 22 साल में पहली बार 8 बजे